ए से सोना पुत्र ए है नहीं भेड़ा ऐसी चोखे नागन ए थे मेरे नागन भी। अच्छा हाँ इन्हें भी नागन दा तकरीबन सियाले दा खर्चा होंदा 10-12 हज़ार दा पूरे सियाले दा। हाँ पूरे सियाले दा। अच्छा 10-12 हज़ार दा इमा कते हुनाले दा इन्हें दा खर्चा कई काहे नहीं हुनाले ए इमा साको खवेनन ते आप एक खांदन वदे इमा। अच्छा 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 जा जा ए वाला एक बाग शाख ने माल सही है। अच्छा जा जा बिया एक ए इमा जिमें ए एक फकीर मा माल होंदा ता ओ काम में इंदा। अच्छा ए फकीर मा माल है। जा जा हाँ अच्छा फकीर मा माल। अच्छा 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 जा जा हाँ अच्छा बिया में बकरियां कनो ठीक रहे। ना ना हाँ हाँ उन्हें कने सही है ओ वाला ही है तो ओ वाला हरोन माल है वाला गरीब माल है। अच्छा जा ए फायदा है। जा जा हाँ ए फायदा बेचे। अच्छा ए चोखियन वीएन से। जा जा भी है। अच्छा हाँ। एक ए साल चौके दफा फल लेना ए साल ज कई एक फल दे कई दो कई त्राए ही में। अच्छा अच्छा जा जा हाँ वाला एक काम में नंदा। अच्छा जा जा हाँ ए वाला साल जो मैं आता कंडे तक काल तक तकरीबन आता बेच गिंदा भामे बेच गिंदा 6 लाख जाता 7 लाख जाता साल बेच गिंदा इने वी विचो। जा जा इने वी विचो कितनी जो ए चोखे फल लेने चोखे बेच गिंदे क्या ले विचंदा वे ले लवी इमा के विचो ले बेच रहने हैं ले लिया बेच रहने हैं। अच्छा जा जा एक काम में सादा ए 6-7 लाख जो वेक जा जा हां वेक वेनियन साल जा जा साल है। अच्छा हां आ बंदा में यो कूर मारा के ये हूं है वो तो मतलब सही गाल का नहीं ता हसी केरी नस्ल है ए थे चनावर है ना। अच्छा लोदरे वाला। अच्छा अच्छा जा जा लोदरे वाला है। अच्छा अच्छा लोदरे ने जा जा ऐसी ओ भेड़ दे नाल फल वदे। जा जा ए एक फल लेते सी। जा जा वो एक फल लेता है। अच्छा वो एक डजन डू डजन फल एक डजन दो डजन कई तराए देने हैं। अच्छा जा जा ओ कई कलील दी मारे हो जरी में के देने तराए हां न तन है कदू मास्टर नहीं नंदा है। अच्छा है जी ए साल च तू सा इंदा मतलब 5-6 लाख दा बेच गए। जा जा हां मिठा तो बना गिंदा ये हुन सवेरे थी कर खड़ाई खड़ी शाम तक के राजपूत नहीं तो। हां ऐसा ये बस तरी मरी खवाते वाला बेसों पे घर। अच्छा शाम को सटे तो शाम को भाई कैसा काम सटेंदा है ये सारी नरी में टोर फेरते बस सारे जहारे में टोर फेरता है। इंदे ले चोखे बदन इधर ले लें 3-4 ले ले हैं। अच्छा अच्छा जा जा बे फल घर खड़े। जा जा बे घर है। अच्छा इंदा मतलब बकरियां नु इंदे फायदा है इन्हें विच माशाल्लाह उडे अपना फायदा ओ यह गाल हरोन माल उन्हें के एक दरख्त होने ते इन्हें के भावे दरख्त ना होवे त इन्हें दा गुजारा लगा रहंदा है। इन्हें दा गुजारा लगा रहंदा है। हां इन्हें दा गुजारा लगा रहंदा है। चाचा ए तिवे खाने पिया हां हमें हिने विच छोल देते। अच्छा ए ना मुंह मलते ना कोट अंबे कना के नुकसान करना अंबे को नहीं खनिया बाकले छुलेते तो नला देखनते। अच्छा हां ए कना करे सी ए गरीब माल है। ए तले बोती थाते ते वचन लाने ना इंदा मतलब बरकत वाला भी है। बरकत वाला है। जेरले भूख लगे कहीं ना कहीं ले ला जेरले भूख लगे ले लिए ले ला इमा कहूं वाले जिदों दा मंडी होवे जा जिदों दा कोई काम होवे हूं वाले बेच छोड़ो ना नस्ल चंगी तो लगदी भी है। जा जा शेर इने दा जा ए वाले बंदे दा अपना ये छोंदा है मन बंदा इने को सही बनावे खराब बनावे यो करे मा। हां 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 ए वाले बंदे दा अपने ही है ना अपने वास्ते। हां अपने वास्ते छे। और मैं चोखा घिना चाहते चोखे नाल शुरू करा ओ का को पता वो तकरीबन अंदाजा चोखे नाल शुरू थी वे था। हां तो लेकिन चोखन पैसा है वो 5 भेड़ा होवन एक ले ला होवे। हां ओ काम में आराम नाल सही है। सही है। अच्छा अब ले करे जा तो भेड़ा गिना है त मतलब जले रहने खास लगदा पे हूं लेकिन नहीं पहले ना गिना ना पहले ना गिना। अच्छा हाली सियाल हाली ना गिना। हां ओ ये ता हाली महंगाई हूं वाला इतना महंगाई होती का महंगाई कहना हो जी। हां अच्छा हाली महंगी बिकदी पी फिर जे जे हां हाली महंगी बिकदी पे ता ए देखो ना इंदा असा त गोश्त काम देखा त साफ याद करने ता खादा होती बरल गोश्त आदे नहीं लदीस थी जे जे ते हुन लाहौर वाले ते जरे गुजरान वाले जे हुन ओ त यो गोश्त कंदे नहीं में पण जरी तो दे औतरी चाहे असा कंदा है जरी असली चाहे ओ लोग कंदे वो कंदा असली ला। हां वाकई सही है।
जा इंदा गोश्त आदन लजीज थींदे जा आखिर इंदा कोई फायदा है त जरा गुजरान लाहौर कंदा पे को जा उड़े ले ले बेचन गए थे ता ओ वाला धन बाकरे ना हो मैंने एबे हो मैंने ता फेड ले ले हम अच्छा अच्छा जा अब हम तो जरन ना नो वाला धन फेड ले ला हो है औरतां उथो जा जन भेड़ा ले ला हां उथो जाओ आज भेड़ ले लेदा गोश्त हां भेड़ ले लेदा ए वाला असा ए वाला एक भेड़ ले लेदा गोश्त असा कलंदर खादा है अच्छा जा वो लजीज थींदे जा हां ठीक ठीक इंदा मतलब है 5 होमन एक लेला लाजमी होवे जा लेला लाजमी होवे मिसा तो ब्याह है हम तमला लेला छोटा हो जी में ले लिए है हां हां या ले ली जेड़ा हो जा ले ली खने कुछ छोटा होवे क्योंकि ओ वाला ओ इमा गांव दे के लिए जल्दी त नहीं लागवे न्या ई ले ले वडे को वठिया लेला मेरे को नस्ली लगदा पे हिंदी तस्वीर ते बनवा शेर हिंदा चंगा लगदा भाई हैं ए चोखे दा होसी ये लेला ए हर कोई पता काने कितने ऊ 40 50 दा वेक पे थी हां मैं के फल फाट लेके जा बाप लेके 35 40 इंदा घर है हां जा अच्छा हुन ए भेडां ते आपणे जा आपने भला कई एक दिन रलाई वदा है के 2-4 सांझ है ना अच्छा सांझ आई रलाई वदे जा हां बच्चे सांझ अच्छा ए हुन एवा कि हिन्ने दे ते जा हां इना दे सारा लई अच्छा हुन मैं फसल है गिना जा पहले ना गिना ना पहले ना गिना ठीक है अच्छा मेहरबानी तेरी है